हेलो गाइस, आज हम नई वीडियो लेकर आए हैं। ये कार एम्पलीफायर है। इसमें 40 वाली जो आईसी लगी हुई है उसको हमको चेंज करना है। इसको पहले से हमने ओपन कर लिया था। अब इसमें हम जो पुरानी आईसी लगी हुई हैं इस आईसी को हम चेंज करेंगे। ये आईसी हमारी गिड़गिड़ाहट की आवाज़ दे रही हैं। ये जो 14 पिन की आईसी लगी हुई है इस आईसी को हम निकाल करके दूसरी आईसी चेंज करेंगे। आपको बताएंगे ये कैसे ऐसे चेंज करें। इस वायर को हम कट कर लेंगे। अब इसमें हम पुरानी आईसी लगी हुई है इसको कट कर देंगे, ऊपर से ही तोड़ देंगे, जिससे नीचे की प्रिंट सेव रहती है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है, अच्छी तरह प्रिंट रहती है। ये हमने दूसरी भी आईसी तोड़ दिया है। अब इसमें जो पीछे की तरफ प्रिंट लगी हुई है इसको हम साफ़ कर लेंगे। अब चिमटी की मदद से ये हम आयरन की मदद से चिमटी से पकड़ करके अपनी तरफ खींच लेंगे, जिससे प्रिंटें आपस में जो भी हैं वो साफ़ हो जाएं। इससे आसानी से जो ट्रैकें हमारी लगी होती हैं वो आसानी से साफ़ हो जाती हैं। फिर इसमें हम दूसरी आईसी को चेंज करेंगे। इसमें आवाज़ की प्रॉब्लम थी, आवाज़ साफ़ नहीं आ रही थी। फिर इसमें हम दूसरी आईसी लगा देंगे। ये हमारी आईसी साफ़ हो रही है। अब इसको हम अच्छी तरह साफ़ कर लेंगे। इसको आयरन से अपनी तरफ खींचते हैं तो जितना भी रांगा और या कचरा लगा होता है सब साफ़ हो जाता है। ये फर्स्ट आईसी हमारी साफ़ हो गई। अब हम दूसरी भी आईसी चिमटी से पकड़ करके जो पिनें टूटी हुई लगी हैं उसको हम अपनी तरफ खींच लेंगे, जिससे आसानी से साफ़ हो जाए। अब इसको हम आयरन की मदद से साफ़ कर लेंगे। फिर इसमें हम दूसरी आईसी को चेंज करेंगे। इसको हम साफ़ कर लेंगे। ये हमारी जितनी भी ट्रैक टूटी हुई थी निकल चुकी हैं। अब इसको हम आयरन की मदद से साफ़ कर लेंगे, जिससे आईसी जो हमारी 14 पिन की होती है लगाने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। जितना भी कार्बन लगा होता है सब साफ़ हो जाता है। ये हमारी आईसी जो प्रिंट है वो साफ़ हो गई हैं। जहाँ पे भी कार्बन या रंगा लगा हुआ है वो सब साफ़ हो जाएगा। ये हमारी आईसी साफ़ हो गई है। अब इसमें हम न्यू आईसी लगा देंगे। सारी प्रिंटें हमारी साफ़ हो गई हैं। अब इसमें हम आईसी लगा देंगे। फिर इसमें जो हिस्टिंग लगी होती है उसको लगा करके कस करके तभी हमको रंगा प्रिंट को जोड़ना चाहिए, नहीं तो आईसी की जो प्रिंटें होती हैं वो टूट जाती हैं। अब इस आईसी को हम लगा देंगे। अब इस आईसी को हम लगा देंगे। दोनों आईसी लगा करके ये आईसी हमारी लग चुकी है। इसकी प्रिंटें जो टेढ़ी हुई थी उसको हम सीधी कर लेंगे, जिससे आसानी से आईसी लग जाए। ये हमारी प्रिंटें सीधी हो गई हैं। अब इसको हम टेढ़ी कर देंगे और इसको आसानी से लगा देंगे। अब दूसरी आईसी को भी इसी तरह हम लगा देंगे। ये आईसी हमारी दोनों लग चुकी हैं। अब इसमें हम हिस्टिंग जो एल्युमिनियम की लगी होती है उसको हम पेंच से टाइट कर देंगे, जिससे आसानी से लग जाए। और जो प्रिंटें जो आईसी हमारी होती है उसमें पहले प्रिंटें नहीं जुड़ना चाहिए। जो प्रिंटें पहले जुड़ जाती हैं इससे आईसी कभी कभी हिल जाती है तो प्रिंटें टूट जाती हैं। अब इसमें हम पेंच को लगा दिया है, दूसरा भी पेंच लगा देंगे। इसमें 3 पेंच लगे हुए थे, अब तीनों पेंच को हम लगा देंगे, जिससे आईसी हमारी टाइट हो जाए और आईसी जल्दी वीक ना हो, ख़राब ना हो, जिससे आवाज़ अच्छी तरह आए। ये हम दूसरी जो आईसी है उसमें पेंच हम लगा देंगे। ये हमारे नेट तीनों कस चुके हैं। अब इसको हम टाइट कर देंगे।
फिर इसमें जो पीछे की तरफ प्रिंटें हैं उसको हम जोड़ देंगे। इसको हम पेचकस से टाइट कर देंगे जिससे हीस्टिंग ज़्यादा हीट ना ले। अब इसमें हम आयरन की मदद से जो प्रिंटें हमने अभी तक जोड़ा नहीं था उस ट्रे को हम जोड़ देंगे। इसमें थोड़ा पेस्ट लगा करके इस आईसी को हम लगा देंगे। अब इसमें हर प्रिंट पे जो 14 पिन की आईसी लगी हुई है इसमें हम रांगा की मदद से इसको हम जोड़ देंगे। अब इसमें पहले प्रिंटें जो आयरन से उकारना पड़ता था वो टूट जाती थी, अब इसमें कहीं पर भी प्रिंट टूटी नहीं हुई है। ये हमारी एक आईसी कंप्लीट हो चुकी है। अब दूसरी आईसी में इसी तरह हम जोड़ देंगे। ये हमारी दूसरी आईसी भी जोड़ दिया है। इसमें कुछ प्रिंटें रह गई थी, ये सारी प्रिंटों को हम जोड़ देंगे। यह आईसी 14 पिन की होती है। यह 40 आईसी होती है। यह बहुत ही मस्त ऑडियो बजता है। ये हमारी आईसी जुड़ चुकी है। अब इसको हम साफ़ कर लेंगे, देख लेंगे कहीं पर भी प्रिंटें आपस में जुड़ी तो नहीं हैं। ये एक जो लैब सप्लाई थी वो टूटी हुई थी, इसको हम जोड़ देंगे। ये हमारी सप्लाई जो टूटी हुई थी उसको हमने जोड़ दिया है। हमारी आईसी कंप्लीट हो चुकी है, कहीं पर कुछ भी कार्बन रांगा नहीं है। अब इसमें हम बैटरी प्लस जो तार हैं उसको लगा करके चेक करेंगे। अब इसमें हम बैटरी के तार लगा लेंगे, फिर इसमें हम साउंड के तार जोड़ करके चेक करेंगे कि आईसी लगाई है, कोई आईसी में प्रॉब्लम तो नहीं है, आवाज़ अच्छी तरह आ रही है या नहीं आ रही है, चेक ज़रूर करना चाहिए। इस आईसी में ये हमारी मशीन ऑन हो गई है। अब इसमें हम जो स्पीकर के तार हैं उसको हम जोड़ देंगे। साइड कर दीजिए। इसमें हम ये हमारा स्पीकर चालू हो गया है, वॉल्यूम भी ओके है। अब इसमें दूसरा गाना चेंज करेंगे, आवाज़ भी क्लैरिटी अच्छी है। इसमें आईसी की प्रॉब्लम थी, वॉल्यूम भी ओके है। अब इसमें हम चेंज करेंगे, ये हमारी क्लैरिटी अच्छी है, आवाज़ भी ओके है। ये हमारी मशीन ओके हो गई। ये हमारी आईसी चालू हो गई है। अब इसको हम यहाँ पे टाइट कर देंगे। अब दूसरी आईसी भी चेक कर लेंगे, क्योंकि फर्स्ट वाली चल रही है। दूसरी आईसी भी चेक कर लेंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। ये हमारी आईसी भी दोनों चालू है। ये दोनों हमारे साउंड हो गए, दोनों चल रहे हैं। वॉल्यूम भी ओके है। इसका वॉल्यूम बढ़ा के देखेंगे, इसकी आवाज़ भी अच्छी दे जाएगी, साउंड भी ओके है। ये हमारी मशीन चालू हो गई है। इसको हम ऑफ कर देंगे। मशीन हमारी कंप्लीट हो चुकी है। इसमें आईसी की प्रॉब्लम थी,